बंदे हैं। मेरी गाड़ी में 2-3 इशू थे। एक तो इसकी पिक बहुत ही ना होने के बराबर थी, चढ़ाई भी। तो इसकी इग्निशन कॉइल्स हैं, ये भी टूटी हुई हैं, ये आप देख रहे हैं। 4 नंबर जो इसका इंजेक्टर है वो बिल्कुल सेम से भरा हुआ, कार्बन से भरा हुआ था। हमने उसको साफ कर लिया है, ये देखिए नीचे आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज जो मेरी वीडियो है वो है होंडा सिटी के ऊपर। उस गाड़ी की पिक की नहीं है। आप एक्सीलेटर के ऊपर खड़े हो जाएं, गाड़ी चलती नहीं है। उन्होंने इसका क्लच प्लेट भी चेंज करवा दी, स्पार्क प्लग भी चेंज करवा दी है, इग्निशन कोयल भी चेंज करवा दी। बहुत सारा गाड़ी पे काम कराया उन्होंने और जगह जगह से कराया। फिर आए हैं हमारे पास। आज हम इस गाड़ी को चेक करेंगे, देखेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है और आपको इसकी रहनुमाई देंगे ताकि आपके पास ऐसा मसला आए तो आपने कैसे इसको हल करना है। तो देखें वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। ये देखें जी, गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है। आरपीएम इसका ये देखें नीचे आ गया। मैं एक्सीलेटर दूंगा तो ये आरपीएम नहीं लेती, बहुत ज़्यादा दबाऊंगा फिर ये रेस लेती है। ये इसके अंदर फॉल्ट है। कंप्यूटर पे स्कैन किया है, कोई एरर भी नहीं, कोई कोड भी नहीं है। इस पे आगे काम करेंगे और स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ चेक करेंगे कि फॉल्ट कहाँ पे है। जब ऐसा मसला आए तो आपने सबसे पहले इसका फ्यूल प्रेशर चेक करना है कि फ्यूल पंप मोटर का कितना प्रेशर आ रहा है। हम लोगों ने चेक किया है, वो ओके है। जैसे ही फ्यूल पंप इसका बाहर निकाला है तो फिल्टर देख रहे हैं आप, बिल्कुल इस तरह कार्बन से भरा हुआ था। हमने उसको साफ कर लिया है क्लीन। अब हम उसकी फिटिंग करते हैं। बहुत ही बुरी हालत थी उसकी फ्यूल फिल्टर की, हम लोगों ने अच्छी तरीके से साफ किया है। अब उसकी फिटिंग करेंगे। जब आपको 50 PSI प्रेशर पूरा मिल रहा हो और आप कहीं आइए तो ओके है, फिर भी इसको बाहर निकालें और जो उसका फ्यूल फिल्टर लाजमी चेक करें। देखिए हमने चेक किया तो कितना उसके अंदर कार्बन था, हमने साफ किया। अब उसकी फिटिंग कर रहे हैं। एक फ्यूल फिल्टर गाड़ी का ना गंदा होता है तो हज़ार मसले निकलते हैं। जैसे कि फ्यूल फिल्टर अगर साफ़ नहीं है, आपने 20 दफ़ा कैटालिटिक कन्वर्टर साफ़ कर लिया तो मसला आपका हल नहीं है। जैसे कि आज मेरे गाड़ी आई थी सुजुकी कल्टर 2017 मॉडल, उन्होंने सारे काम करवा दिए। तो उसका जो फ्यूल फिल्टर था बिल्कुल चौक, बिल्कुल बंद था। 1,50,000 किलोमीटर चली हुई थी वो। तो बंदा जो है वो क्रीम में चला रहा था उसको। तो जब मैंने वो टंकी उतारी और चेक किया तो बिल्कुल उसका फ्यूल फिल्टर जो है वो बिल्कुल बंद था और मिट्टी से भरा हुआ था। तो फ्यूल फिल्टर का साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। जिस गाड़ी का भी हम काम कर रहे हैं और आप वीडियो देख रहे हैं, इस गाड़ी का उन्होंने कैटालिटिक साफ़ करवाया है कुछ दिन पहले, क्योंकि फ्यूल फिल्टर गंदा था तो उनका फॉल्ट वहीं का वहीं। अभी यहाँ पे बात ख़त्म होती नहीं है। उसके बाद उन्होंने क्लच प्लेट चेंज करवा दी, बहुत सारे काम कराए गाड़ी के, मगर बस हाल नहीं हुआ। अभी ये माशाल्लाह पंप मुकम्मल हो गया है। अब मैंने निकाल लिए हैं इसके स्पार्क प्लग इसके बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल A1N में कोई फॉल्ट नहीं है। जो इस गाड़ी में फॉल्ट है बहुत ही माइनर सा फॉल्ट है। इन्होंने इग्निशन कोयल भी चेंज करवाई हैं, वही मैं आपको दिखाऊंगा। ये जो स्पार्क प्लग है ये NGK का है। ये इसका नंबर मैं आपको दिखाया था पूरा, ये इसका नंबर है। तो इस नंबर के आप होंडा सिटी में स्पार्क प्लग चेंज चेक करें। इस गाड़ी के स्पार्क प्लग ओके है, उनमें कोई मसला नहीं है। फ्यूल फिल्टर गंदा था, खोला, साफ कर दिया, फिट कर दिया, मुकम्मल कर दिया उसको। इसके स्पार्क प्लग के बाद आगे चलते हैं तो इसका जो कैटलाइटिक है वो भी चेक करेंगे इसकी, उसकी क्या पोजीशन है। और इनटेक हमने खोल लिया है क्योंकि इंजेक्टर इसके बाहर निकाले हैं। ये आप देखिए इनटेक भी इसका गंदा है, गाड़ी वाले कह रहे हैं हमने साफ़ कराया है, सारे काम कराए हैं। और ये इसकी है जी फ्यूल इंजेक्टर। आप ये देखें फ्यूल इंजेक्टर की क्या सूरत हाल है। इसका 1 नंबर इतना बुरा हालत इसकी नहीं है, 2 नंबर ठीक है, 3 नंबर ठीक है। ये देख रहे हैं 4 नंबर सेम से भरा हुआ है। 4 नंबर जो इसका इंजेक्टर है वो बिल्कुल सेम से भरा हुआ है और इसका जो रिंग है वो बाहर आने का नाम ले रहा है। जैसे ना बाहर आया, देख रहे हैं आप, ये अगली साइड से फटा हुआ है। तो मैं आपको इसके बारे में आज डिटेल से बताऊंगा। और जो इसकी इग्निशन कॉइल्स हैं ये भी टूटी हुई हैं, ये आप देख रहे हैं। गाड़ी वाले कह रहे हैं हमने चेंज करवाई है। मैं कहा ये आप उनको वापस करें, ये आप दोबारा चेंज करनी पड़ेंगी। तो ऑक्सीजन सेंसर में खोला है तो गंदा है। अब हम चेक कर लेते हैं इसका कैटालिटिक कन्वर्टर, उसकी क्या पोजीशन है।
तो गाड़ी वाले कहते हैं कैटालिटिक कन्वर्टर जो है वो अभी साफ़ करवाया है। आप देखें अभी भी ये गंदा है, इसको हम दोबारा करें क्लीन, क्योंकि फ्यूल फिल्टर साफ़ नहीं हुआ, जिसकी वजह से ये दोबारा गंदा हो गया है। अब बारी आ गई है ये फ्यूल इंजेक्टर की, इनको चेक करते हैं कि इनकी क्या पोजीशन है। एक जो इसका है 4 नंबर फ्यूल इंजेक्टर के ऊपर बहुत सेम है, बहुत गंदा हुआ है, जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर बहुत मसला आ रहा होगा। इसका ठीक करना बहुत ज़रूरी है, और फ्यूल फिल्टर की वजह से ये सारे मसले आते हैं। और इंजेक्टर को टाइम पे ना क्लीन कराना, गाड़ी वाले कह रहे हैं बड़ा काम करवाया है, किसी ने भी फ्यूल इंजेक्टर को चेक नहीं किया। जिस तरह भी आपने चेक किए हैं, हमने जैसे चेक किया है तो इसकी आगे वाली जो सील है वही क्रैक हुई हुई है, जली हुई है, ख़राब हुई हुई है। पहले अच्छी तरीके से इनको हम साफ़ कर लेंगे, साफ़ करने के बाद मशीन के ऊपर लगाएंगे, क्योंकि मशीन में ये वाला जो कचरा है ये ना जाए। सिर्फ आगे वाला जो जो उसकी जहाँ से ये स्प्रे करता है वो जगह मशीन उसको साफ़ करती है, ताकि उस उधर से ना हो। तो साइड में जो कचरा होता है वो पहले आप धो लिया करें, फिर हवा मार लिया करें, इनको अच्छी तरीके से खुश्क करके फिर आप लेके जाएँ मशीन पे। ये सभी मैं ये लेके आया हूँ। अभी हम कर लेंगे इसको अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक करके हम चेक कर लेंगे। पहले इनको हम अल्ट्रासोनिक पे लगा के पहले इनको साफ़ कर लेंगे। जब भी इतने ज़्यादा गंदे हो इसके फ्यूल इंजेक्टर, तो आपको चाहिए कि आप पहले उनको अल्ट्रासोनिक ना भी कर लें, साथ इंजेक्टर भी कर लेते हैं अल्ट्रासोनिक, और ऑक्सीजन सेंसर भी कर लेते हैं अल्ट्रासोनिक, ताकि जितना डस्ट वगैरह है ऑक्सीजन सेंसर से और फ्यूल इंजेक्टर से वो निकल जाए। ये ऑन हो गया, 600 सेकंड लेगा, इनको 600 सेकंड के अंदर अंदर ये अल्ट्रासोनिक हो जाएंगे और इनसे बिल्कुल कचरा साफ हो जाएगा। अब चेक कर लेते हैं इंजेक्टर की कॉमन रेल, अगर इसके अंदर भी कचरा है तो दोबारा इंजेक्टर गंदे हो जाएंगे, इसको भी साफ़ करना बहुत ज़रूरी है, इसको भी अच्छी तरीके से क्लीन करना बहुत ज़रूरी है, ताकि ज़रा सा भी जो है फ्यूल इंजेक्टर के अंदर कचरा ना जाए। ये आप देखिए बिल्कुल एक एक सुराख साफ है, और कॉमन रेल इसकी बिल्कुल ओके हो गई है माशाल्लाह। ये है इसकी थर्ड बॉडी, ये बिल्कुल ठीक है, हमने चेक कर ली है, और ये इन्होंने साफ़ करवाई थी, ये बिल्कुल साफ़ है। फ्यूल इंजेक्टर चारों के चारों और ऑक्सीजन सेंसर 1, ये सब अल्ट्रासोनिक अच्छी तरीके से हो गए हैं। अल्ट्रासोनिक के बाद इनके अंदर ज़रा सा भी जो कचरा है वो नहीं रहता, और बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाते हैं। तो इसके बाद हम लगा लेंगे इनको कॉमन रेल के अंदर, और फ्लो टेस्ट, इंजेक्टर टेस्ट मुकम्मल कर लेंगे। इंजेक्टर ठीक हो गया, सही हो गया। एक लीक था ना, ओरिंग वाला, ओरिंग क्रैक हो गया था। वो तो था ना। माशाल्लाह जो इंजेक्टर हैं वो बिल्कुल हो गए हैं क्लीन, इनका बिल्कुल लेवल पूरा है, चारों का चारों का चारों का स्प्रे बिल्कुल सेम है, और A1 हो गया माशाल्लाह। इसके बाद हम चेक करते हैं इसकी इग्निशन कॉइल जो टूटी हुई थी, और जो दो बेहतर हैं उनकी क्या पोजीशन है। ये आप देख रहे हैं, ये अंदर से बिल्कुल स्प्रिंग टूटा हुआ है इसका,
और ये भी इसका ये स्प्रिंग टूटा हुआ है, और ये वाली बहुत नरम है, देखें नरम हुई हुई है, देख रहे हैं, ये भी चेंज करनी पड़ेगी, चेंज पड़ेगी। और ये वाली भी, कि जब भी आप इग्निशन कोयल लें उनको तसल्ली कर लें, इस तरह नरम ना हो, अच्छी तरीके से हार्ड होनी चाहिए, हल्की सी सॉफ्ट होनी चाहिए। जिस तरह ये हमने मंगवाई है इंजन से खुलवा के, ये हमें मिली है जी इग्निशन कोयल जो है ये इंजन से खुलवा के मिली है। तो इस तरह जो पड़ी होती है वो हम नहीं लगाते, वो सस्ती मिलती है, ये थोड़ी महंगी मिलती है, को इंजन के ऊपर लगी होती है। देख रहे हैं 7 इनके कनेक्टर भी आए हुए हैं चारों के चारों। जब आप इंजन से खुलवाएंगे कोई चीज़ काबरी तो वो थोड़ी आपको महंगी मिलेगी, मगर वो अच्छी होगी क्योंकि वो इंजन की ही होगी, सेम सीरियल के अंदर होगी, 1 2 3 4 सेम ही क्वालिटी इसकी होगी। हाँ, कभी कभार ये होता है कि जो होते हैं यूज़ पार्ट वाले, उन्होंने पुरानी जो है वो इंजन की ऊपर लगाई होती है, मगर आपने देख के लेनी है, सही टेस्ट करके। हम लोग ये मंगवाते हैं, फिर यहाँ चेक करते हैं, लगा के फिर चेक करते हैं, फिर पेमेंट करते हैं। जब तक हमें चीज़ की तसल्ली ना हो हम लोग पैसे देते नहीं हैं। और 15 दिन की होती है गारंटी काबिल चीज़ की, 15 दिन के अंदर अंदर ख़राब हो जाए तो वो वापस करते हैं, चेंज करते हैं, पैसे वापस देते नहीं हैं। ये देख रहे हैं आप, ये इंजेक्टर इसका बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। और ये इसका 4 नंबर का रिंग बिल्कुल ख़राब था, ये हमने चेंज किया, अभी हम इसको चेंज करेंगे। 4 के 4 हमने रिंग मंगवा लिए हैं, मगर ख़राब सिर्फ एक ही है, एक ही चेंज करेंगे, 3 पड़े नहीं फिर कभी काम आएंगे हमारे। तो ये इस तरह। अच्छा, अब मैंने बताना है आपको, ये जो रिंग है आगे वाले, इन रिंग का क्या काम है पता है आपको? इन रिंग का काम है कि गाड़ी की जो एयर है, जो इनटेक की एयर होती है वो लीक ना हो। और ये जो है इनका क्या काम है, जो ऊपर वाले रिंग है, इनका ये काम है कि फ्यूल लीक ना हो, जो फ्यूल है, जो पेट्रोल है वो लीक ना हो, ऐसे फिक्स हो कि ये फ्यूल भी ना लीक करे, ये चारों चारों फ्यूल भी ना लीक करे, और ये चारों के चारों एयर लीक ना करे, तब आपका काम सही होगा। अगर एयर भी लीक होगी तो मसला बनेगा, अगर फ्यूल भी लीक होगा तो मसला बनेगा। जैसे कि इसका एक इंजेक्टर का रिंग से एयर लीक हो रही थी, जिसकी वजह से एक सिलेंडर काम नहीं कर रहा था और गाड़ी पिक पकड़ती नहीं थी, इस छोटे से एक रिंग की वजह से। हम लोग इस तरफ ध्यान देते ही नहीं है, सेंसर सेंसर की वोल्टेज, कंप्यूटर पे जोर दिया होता है, ये बारीक चीजें हम देखते ही नहीं है। ये वीडियो मेरा बनाने का मकसद यही था, जैसे ही मैंने इसका फॉल्ट देखा तो फौरन आपने शेयर किया। देख रहे हैं आप, अब चारों के चारों रिंग इसके A1 है, इनके ऊपर हल्का हल्का ऑयल हम लगाएंगे ताकि ये आगे से हो जाए मुलायम, नाजुक हो जाए, ताकि फिट करने के दौरान ये टूटे नहीं, नरम हो जाए। ऑयल लगाने से ये स्लिपरी हो जाते हैं, जब आप इनको फिक्स करते हैं तो ये इजीली फिक्स होते हैं और एयर टाइट होते हैं, और फ्यूल भी लीक करता और एयर भी लीक नहीं होती। तो पहले आप बाहर इन सब चीज़ों को चेक करके अच्छी तरीके से फिक्स करें। जैसे हमने इसका फ्यूल इंजेक्टर मुकम्मल क्लीन की है, कॉमन रेल मुकम्मल चेक की, इसको साफ किया, फ्यूल पंप फिल्टर जो है उसको अच्छी तरीके से साफ किया, उसको फिट किया, ताकि फ्यूल प्रेशर भी ठीक हो, एयर भी ठीक हो और गाड़ी का फ्यूल मिक्सचर अच्छा हो। अब जब ये गाड़ी में हम फिट करेंगे तो अब वो फिटिंग के दौरान हम चेक करेंगे कि इसके अंदर कुछ तो नहीं। जैसे अब मैं फिट कर रहा हूँ तो मुझे ये भी चेक करना है कि फिटिंग के दौरान खुदा न खास्ता को रिंग टूट ना जाए, क्रैक ना हो जाए, ये तसल्ली करनी है आपने। जब आप एक एक चीज तसल्ली से लगाएंगे तो आपको कोई मसला नहीं आएगा, गाड़ी A1 हो जाएगी। क्लच प्लेट चेंज, ऑग्निशन क्वेलन चेंज, क्या कुछ बदल नहीं कराया। मैंने उनको गाड़ी का काम करने के बाद उनको गाड़ी उनके हवाले करेंगे और 3-4 दिन के बाद जाके उनसे पूछेंगे कि क्या सूरत हाल है। इस गाड़ी का मैं काम किए हुए अभी 3-4 दिन हो गए हैं, अभी मैं इसकी वीडियो एडिट कर रहा हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत होती हैं, टाइम नहीं मिलता। तो ये देखें अभी कैटलाइटिक किलोमीटर देख रहे हैं आप, बिल्कुल साफ हो गया है, बिल्कुल रीडायरेक्शन हो गया है, इसको मैंने साफ किया है। हम लोगों ने दोबारा से एक एक चीज साफ की है इसकी और चेक किया है, हमें फॉल्ट मिले हैं इसके अंदर 2। अच्छा जी,
अब हम इसकी जो है लगी है कॉमरेल, इसके जो ग्रिप हैं ये भी लगे हैं, इनको आपने अच्छी से चेक कर लेना है। एक ग्रिप भी लूज हो जाएगा तो गाड़ी मिसफायरिंग करेगी और गाड़ी पिक में मसला करेगी। फिटिंग के दौरान अगर हम एक की भी चीज़ छोड़ देंगे तो काम मुकम्मल नहीं होगा। तो अब हम इसकी जो इग्निशन कॉइल है ये लगा लेते हैं चारों के चारों, इनको फिट कर लेते हैं अच्छी तरीके के साथ। और आप ये देखें कि ये जो साइड है इनटेक, इसके ऊपर सिलिकॉन इतनी लगी हुई थी और इसके जो इनटेक की साइड वाले जैन उनकी वो सिलिकॉन लगी हुई थी। ये माशाल्लाह इनिशियल कोयलें इसकी लगी हैं, बेहतरीन लगी हैं कोयल, और ग्रिप भी लग गए हैं इसके। और ये इसका ऑक्सीजन सेंसर है, ये भी हम लगा देंगे क्योंकि हमने कैटरेटिक इसका साफ कर लिया है। हाँ जी, तो इनटेक की दोनों तरफ से लगी हुई थी सिलिकॉन, क्योंकि उनको एयर लीक नहीं मिल रही थी। सारा बॉडी लगा लेते हैं, फिट कर लेते हैं। हम लोगों ने वो सिलिकॉन उतार के अपनी ओरिजिनल तरीके से हमने फिक्स किया है इनटेक को, क्योंकि एयर लीक इसकी 4 नंबर इंजेक्टर की सील की वजह से लीक थी, जो किसी को मिल नहीं रही थी, उस पर काम नहीं हुआ और गाड़ी वाले का मसला हल नहीं हो रहा था। मेन फॉल्ट इसका था 4 नंबर की जो रिंग है इंजेक्टर का, वहां से एयर लीक थी, तो एक सिलेंडर सही प्रॉपर काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से ये पिक में मसला कर रही थी। और फ्यूल फिल्टर इसका चोक था, वो साफ हुआ ही नहीं, तभी पिक नहीं पकड़ती गाड़ी। अच्छा जी, और कैटलेटिक फिल्टर साफ था मगर वो दोबारा फिर गंदा हो गया। ये हम लोगों ने नहीं ली है जी मशीन, माशाल्लाह। आज मैंने ये जो मशीन है ये नहीं ली है। एक और भी है, मुझे टूल का बहुत शौक है, तो मैं अभी 2 दिन पहले 50,000 का टूल लेके आया हूँ दोबारा नए सिरे से। मैंने चीज़ें ली हैं, तो मैं बड़े शौक से काम करता हूँ, मुझे अपने काम से बहुत प्यार है, तो मैं टूल लाजमी अच्छे रखता हूँ। आप दुआ करें मुझे ज़रा बड़ी वर्कशॉप दे। लोग आते हैं मेरे पास काम के लिए, तो जगह बहुत तंग है मेरी, 2 से 3 घड़ियाँ मैं लगा सकता हूँ, उससे ऊपर मैं लगा सकता नहीं हूँ। तो जो बेचारे भाई आते हैं दूर दूर से, उनसे मदद है, अक्सर औकात में बट टाइम नहीं होता काम का। फिर वो उन्होंने जैसे कि कल गाड़ी आई वाह कैंट से आल्टो, उन्होंने फ्यूल पंप चेंज करवाया, सब कुछ चेंज करवाया। करवाने के बाद मसाल नहीं हुआ, मैंने उनको कहा कि जिसने काम किया है उसी के बाद दोबारा जाएं, उससे कि दोबारा पंप चेक करें। अगर मुझे चेक कराना है तो मेरी इतनी लेबर है। फिर मैं जब गाड़ी को खोलता हूँ तो उसका काम मुकम्मल किए बगैर फिर गाड़ी देता नहीं हूँ। मैंने उनको बताया अगर फ्यूल पंप का फॉल्ट ना हुआ, कोई और फॉल्ट हुआ, उस पर काम करना पड़ेगा। आपने खर्च किया हुआ लगा, आप उसी के बाद दोबारा जाएँ, उससे शिकायत करें और काम कराएं उससे। अच्छा जी, एयर सेंसर भी इसका हम साफ कर लेंगे। तो इस तरह करके आप दुआ करें मेरे लिए इंशाल्लाह कि मैं मुझे ज़रा बड़ी वर्कशॉप दे। तो ऐसा है कि मैं इन दिनों चीज़ें बड़ी महंगी हैं, जगह नहीं मिलती है, बहुत कोशिश की है, मगर अल्लाह ताला का फज़ल करम से इंशाल्लाह मिलेगी वर्कशॉप बड़ी, तो फिर इंशाल्लाह बड़ी पे चले जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इस वर्कशॉप में हम खुश हैं, काम कर रहे हैं, बेहतरीन काम है माशाल्लाह। एक गाड़ी को अच्छी तरीके से हम फ़ारग करते हैं, फिर हम दूसरी गाड़ी खोलते हैं। ये हमारा शुरू से मेरा यही है, क्योंकि एक गाड़ी मुकम्मल सही चेक हो जाए, उस पे काम हो जाए, फिर दूसरी गाड़ी करनी चाहिए। तो ये माशाल्लाह एयर सेंसर लग गया, माशा फिट हो गया। अब हम लगा लेते हैं इसका वैक्यूम पैप, क्योंकि ये इसका ब्रेक सर्वे पाइप है, इसको हम टाइट कर लेते हैं। अब गाड़ी को हम कर लेते हैं स्विच ऑन। स्विच ऑन हो गया। स्विच ऑन करेंगे, ऑफ करेंगे, ऑन करेंगे, ऑफ करेंगे, तो थोड़ा सा सल्फ ज़रा कम लंबा लेगी, क्योंकि फ्यूल पंप भी खाली है, फ्यूल लाइन भी खाली है, फ्यूल इंजेक्टर भी खाली है। तो फ्यूल पहुँचते पहुँचते थोड़ा टाइम लगता है, गाड़ी थोड़ा सा स्टार्टिंग लंबी लेती है। तो माशाल्लाह आप चेक कर लेंगे कि फ्यूल लीक तो नहीं है, तो माशाल्लाह कहीं से भी लीक फ्यूल नहीं है। देख रहे हैं आप माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया, एक एक चीज़ अपनी जगह फिटिंग हो गई है। गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है। अब हम इसको कर लेंगे कंप्यूटर स्कैनिंग, और इसकी जो थर्ड बॉडी है उसको कर लेंगे रीसेट। अब गाड़ी स्टार्ट है, जब तक आप इसका थ्रॉटल रीसेट नहीं करेंगे तो आपके आरपीएम जो है, इंजन आरपीएम गाड़ी के, वो कंट्रोल नहीं होंगे। लिहाजा स्कैन कर लेते हैं इसको। स्कैन करने के बाद इसका रीड फॉल्ट कोड चेक कर लेंगे, अगर कोई कोड नहीं हुआ तो फिर हम इसके स्पेशल फंक्शन में जाके थ्रॉटल को कर लेंगे रीसेट। रीसेट करने के बाद हम चेक कर लेंगे, गाड़ी को टेस्ट कर लेंगे।
system select, PGM diesel engine system, PGM FI, okay, read forward code, no trouble code, special function, throttle learning, okay, फिर ओके, गाड़ी बंद, स्विच ऑन, ओके, फिर ओके, फिर कह रहा है गाड़ी न्यूट्रल है, हैंडब्रेक खिंची हुई है, सब कुछ बंद है, एक टेप ऑन है, ये भी आप कर लेते हैं, ठीक है, सब ऑफ कर लिया। अब हम कर लेते हैं इसको ओके। अब कह रहा है इग्निशन ऑफ, स्विच ऑन, अब हमने ओके कर दिया। ये हो गया जी हमारा द ECM PCM हैज़ बीन रीसेट, ओके। फिर हम करेंगे ओके। अब गाड़ी करेंगे स्टार्ट, गाड़ी हाफ सेल्फ स्टार्ट होगी माशाल्लाह। ये हो गई थ्रॉटल रीसेट। ये आपको थ्रॉटल रीसेट करना बहुत ज़रूरी है। लॉन्च X431 प्रो इस पे हो जाती है, जी स्कैन पे हो जाती है। जिस स्कैनर के अंदर थ्रॉटल रीसेट का फंक्शन ना हो, CVT कैलिब्रेशन ना हो, वो स्कैनर आप कभी भी ना लें, कोई फ़ायदा नहीं है आपको। सिर्फ रीड फॉरवर्ड कोड के लिए तो आपको आम 4-5 हज़ार वाला भी स्कैनर मिल जाता है, उस पर भी काम चलता है। अगर आपने लर्निंग करनी है, अच्छे तरीके से काम करना है, तो अच्छा स्कैनर होना ज़रूरी है। माशाल्लाह गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है। फॉल्ट था इसके अंदर जो मैं भी दिखा रहा हूँ, मैं जेब से दिखा रहा हूँ, मैंने बड़ा संभाला हुआ है ये देख रहे हैं आप। और 2 इग्निशन कोयल शॉर्ट थी। ये क्या करता था, ये करता था एयर लीक, और इग्निशन कोयल करती थी करंट को वीक, और फ्यूल पंप देता था पेट्रोल बहुत कम, क्योंकि बहुत कितना था उसके अंदर। दरअसल मैंने इस पे पहले वीडियो बनाई हुई है, तो मुझे याद नहीं रहा आपको दिखाने का, क्योंकि मैं जब उसको साफ़ कर चुका था फ्यूल फिल्टर को, तो तब मैंने वीडियो स्टार्ट की इसकी। वो बंद था, इंजेक्टर बंद थे इसके, और इग्निशन कोयल इसकी दोनों टूटी हुई थी, और चारों के चारों चेंज की, वो दोनों कमज़ोर थी। और इन्होंने पहले भी इग्निशन कोयल चेंज करा चुके हैं। और क्या कराया, ट्यूनिंग भी हाँ, कैटलिटिक कन्वर्टर भी करवाया है, सारे काम इन्होंने करवाए हैं, सेंसर वगैरह सारा, हाँ सारा कुछ करवाया है। अभी दोबारा से प्लग भी नहीं डलवाए थे, प्लग भी नहीं डलवाए थे, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, सारा काम, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट भी इंजन नहीं होता, क्या होता है उसके जो थोड़ा सा साउंड करता है, बेरिंग, इंजन बेरिंग, वो भी डलवाया था फिर। अच्छा, अभी ये सारा काम हो गया, और माशाल्लाह एक मिसिंग भी कर रहा था, और पिक बिल्कुल ही नहीं थी इसकी चढ़ाई हाँ, पे, तो अभी तो गाड़ी खान साहब हम ड्राइव करेंगे ना, इंशाल्लाह फिर आप बताना, ठीक है। ये जी इसकी वैल्यू आ रही है माशाल्लाह, इस टाइम गाड़ी बेहतरीन है। तो गाड़ी को करते हैं ड्राइव और चेक करते हैं, फिर रिव्यू लेंगे खान साहब का, ठीक है जी। तुम कैसे अब लोग खैरियत से। ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ एज ए फीडबैक, क्योंकि मैंने आज गाड़ी चेक कराई मंसूर अहमद साहब को ना, जो अडियाला रोड पे उनकी वर्कशॉप है, जो इलेक्ट्रिशियन है। ही इज़ रियली प्रोफेशनल गाय, वो बहुत एक प्रोफेशनल बंदे हैं। मेरी गाड़ी में 2-3 इशू थे। एक तो इसकी पिक बहुत ही न होने के बराबर थी, चढ़ाई पे बंदे हैं। मेरी गाड़ी में 2-3 इशू थे। एक तो इसकी पिक बहुत ही न होने के बराबर थी, चढ़ाई पे बिल्कुल ही मरी होती थी, बिल्कुल नहीं पिक लेती थी। इवन लिटरली मैं उस पर एक्सीलेटर पे खड़े हो के ना फिर भी पिक नहीं लेती थी। तो एक ये इशू था। दूसरा ट्यूनिंग इसकी मैंने 24 जून को की थी दोस्त की वर्कशॉप से, लेकिन वो उसके बाद मिसिंग कर रही थी, शदीद मिसिंग कर रही थी हायर गियर में ना, जब गाड़ी चल पड़ती थी। तो फिर मैंने वीडियो देखी, फिर कुछ लोगों ने बताया कि शायद ये फ्यूल पम्प का इशू है, तो फ्यूल पम्प को अब चेंज करना पड़ेगा। और फिर मैंने वीडियो ब्राउज़ की यूट्यूब पे कि फ्यूल पम्प बैड फ्यूल पम्प्स के सिम्टम्स के है, तो उसमें से लकली मंसूर साहब जो है उसकी 2-3 वीडियो मैंने देखी। तो फिर उसके बाद कमेंट्स मैंने देखे, तो लोगों ने बड़े पॉजिटिव कमेंट्स किए थे। फिर मैंने टाइम बुक की, उनके पास मैं चला गया आज। तो मंसूर साहब ने जब गाड़ी चेक की, तो एक दोस्त का फ्यूल पम्प बिल्कुल चॉप हो गया था ना, बिल्कुल बंद था, तो उसको क्लीन किया और फ़िल्टर को भी साफ़ किया। फ्यूल पम्प रिप्लेस ही नहीं किया, बिल्कुल A1 था, ओरिजिनल जेन्युइन पम्प था इनका। यहाँ पे लोग कह रहे थे कि आपको पम्प चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि प्रोफेशनल नहीं थे ना, यहाँ पे हिट एंड ट्रायल पे काम कर रहे थे। फिर दूसरा जो मेन इशू आ रहा था, उसमें से एक इग्निशन कॉइल इसकी जो 2-3 है वो ऑलरेडी लीक थी,
और वो बिल्कुल फारिग हो चुकी थी। बाकी जो 2 थी वो भी काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुकी थी। तो वो 4 कॉइल्स जो इग्निशन वो हमने रिप्लेस किए काबली से, जो इंजन से निकाले थे ना, सदर से मंगवाए थे। उसने किसी के तो जो बड़े अच्छे कॉइल्स लगे मुझे, हालांकि मैंने पेशावर से भी चेंज करवाए थे ताकाल में, शुबा बाज़ार में, लेकिन मज़ा नहीं था। और इसके अलावा फिर वहाँ पे एक फ्यूल इंजेक्शन में एक जो रिंग होते ना, ईयर रिंग, वो थोड़े से फटा हुआ था और क्रैक था, उसकी वजह से भी इशू आ रहे थे ना। तो आज हमने फिर ये तीनों काम किए और अभी मैंने गाड़ी ड्राइव की, मतलब मैं डियाला रोड से यहाँ तक आ गया, तकरीबन 17 किलोमीटर बनता है ना PWD तक। तो गाड़ी बड़ी A1 और बड़ी हल्की चल रही थी ना। तो अब इंशाल्लाह में जाना है कश्मीर की तरफ या नारायण कागान की तरफ, दोनों तरफ इंशाल्लाह। तो उस पर जो चढ़ाई होगी उस पर गाड़ी मैं टेस्ट करूँगा, तो मैं दोबारा वीडियो अपलोड करूँगा। तो मैं रिकमेंड करता हूँ मंजूर साहब के, अब तक बहुत हाईली प्रोफेशनल बंदे हैं, बहुत अच्छी तरीके से उसने स्टेप बाय स्टेप चीज़ें चेक की और जो फॉल्ट थे वो डिटेक्ट हुआ। हालांकि ये जो फॉल्ट इसका था, मेरे बहुत सारे दोस्त कहते हैं इसका इंजन फारिग है, 1-2 वाल इसके बैठे हुए। मैंने पेशावर से, ताकाल से भी चेक कराया, सदर से भी चेक कराया, फिर यहाँ पे सुल्तान के कू से भी चेक कराया, वीर PWD में बहुत सारे मैकेनिक चला, I10 से भी चेक कराया, लेकिन सारे आपको पता है 10 ट्रायल वाले थे। तो मंसूर साहब जो थे मुझे बहुत अच्छे लगे, प्रोफेशनली बहुत अच्छे बंदे थे। तो आई होप इंशाल्लाह कि अगर आप लोगों के भी इशू है तो डायरेक्टली उनके पास जाए। थैंक यू सो मच। माशाल्लाह जी, खान साहब का मसला हल हो गया, गाड़ी उनकी ठीक हो गई। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज़ पाँच टाइम कायम करें, दूसरी पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।